ये देख कैमरा आ रहा है गधा। पकड़ तो जल्दी पकड़। आगे में लगाओ फिर आया थोड़ा आया। इधर कर अंदर में थैली के अंदर से लगी बड़े बड़े मछली आ गए। या देखे जब गाँव में था तो ऐसी ना बहुत टेस्ट लगता था। पानी में नदी था उसमें मारने जाते थे। हाँ तो वहाँ ऐसे ही लगा कर ना मस्त बनाते थे। हमको भी ऐसा आने जाने में बहुत पसंद लगता। नहीं कुछ होगा पानी डाली ओके। शायद मैं थोड़ा सूखेगा, ये मतलब हल्का से सूखेगा नहीं, इसका पानी जो है ना ये ऐसा पानी वो निकल जाएगा, छड़ जाएगा। एक बार बकरा मुंह करते बार बार नहीं कटा मुझे इसने हल्दी नमक है गिर के सब रे। अच्छा टैंकर आ गई। जा पानी भर जा पर्ची खाली है जा दादू जा जा लाना सब फेर वाला जल्दी हल्दी डाल। क्या हल्दी हल्दी डाल रहे हैं? हाँ डाल। क्या मिर्ची है पाउडर ज्यादा मिर्ची डाल दिया? नहीं है झार नहीं। क्या कौन सा मसाला? धनिया पाउडर धनिया पाउडर। रुको टमाटा है डाल। नमक है? पूरा ग्रेवी तैयार हुआ।
थोड़ा पानी डालना है, डाल रहे हैं ना। थोड़ा पानी डाल दिया। दे दादी थोड़ा सा पानी, थोड़ा वो डालना पड़ेगा। और थोड़ा डालना है। हाँ ये बनेगा ना। थोड़ा पानी डाल रहे हैं। हाँ और पानी पूरा गर्म हो गया। फल तो रहा है वो। अभी मछली डालना है। हाँ पानी कम हो रहा है थोड़ा सा। हाँ डाल रहे हैं इसको, इसको निकाल रहे हैं। हो गए ना, अब बन गए सब्जी, अब खाओ। ऐसा बनता है। हो गया पूरा। हाँ चल खाओ। సో యమ్మీ नहीं ये ఫ్రెండ్స్, ఫైనల్ గా నోరు నుంచే చేప చాలా బాగుంది.